Good morning, students. Today I am here to teach you chapter 7 from theme 4, and the chapter name is Domains of the Earth, Lithosphere and the Hydrosphere. So focus here. Before starting this chapter, I am going to discuss such words and their definitions. So first of all, we are talking about the domain. What is the meaning of domains? Domain means kshetra. Here is Domains of the Earth means पृथ्वी के क्षेत्र. पृथ्वी के क्षेत्र चार हिस्सों में बटे हैं. देयर आर फोर डोमेन्स ऑफ द अर्थ. फर्स्ट वन इज लिथोस्फियर, सेकेंड वन इज एटमोस्फियर, थर्ड वन इज हाइड्रोस्फियर एंड द लास्ट वन इज बायोस्फियर. सो दीज आर द डोमेन्स ऑफ. सो व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ लिथोस्फियर, हाइड्रोस्फियर, एटमोस्फियर, बायोस्फियर. सो व्हाट इज लिथोस्फियर? द सॉलिड पोर्शन ऑफ द अर्थ इज कॉल्ड लिथोस्फियर. What is the atmosphere? The gaseous layers that surrounds the earth is called atmosphere. What is hydrosphere? Hydrosphere means water covers a very big area of the earth's surface, and this area is called hydrosphere. What is biosphere? That means it is a narrow zone where land, water and air together are found. Here is it. Chapter 7, Domains of the Earth, Lithosphere and hydrosphere. The earth has four major domains, namely first one is lithosphere, second one is atmosphere, third one is hydrosphere and fourth one is biosphere, which I have already defined. See here, the definition of lithosphere, the outer part on which we live is called lithosphere. Outer part jo hota hai prithvi ka, jis pe hum log rehte hain, wo kya kehlata hai? Lithosphere kehlata hai. Atmosphere, the gaseous layer that surrounds the earth is called the atmosphere. अब वो जो gaseous layer होता है जो earth के चारों ओर होता है उसे हम atmosphere कहते हैं. What is hydrosphere? The water cover on the earth surface is called the hydrosphere. Earth surface पे जो water cover होते हैं ना, cover किए होते हैं ना, उन्हें हम क्या कहते हैं? Hydrosphere कहते हैं. What is biosphere? The narrow zone of the earth where land, water and air meet to make life possible is called the biosphere. Narrow zone जो होता है अर्थ का, जहाँ पे land, water, air ये सब मिल करके क्या एक life बनाते हैं, जहाँ पे हम लोग एक possible life होता है, जहाँ पे एक life बन सकता है, उसे हम क्या कहते हैं? Biosphere कहते हैं. Next is, now just look at here. Let us learn about the four major domains in details. अब ये चारों major जो भी domains है इनको हम लोग क्या करेंगे? Details में पढ़ेंगे. First is lithosphere. The earth has three layers. These are the crust, the mantle and the core. Earth के कितने layers होते हैं? Three layers होते हैं. First one is crust, second one is mantle and the last one is core. The lithosphere consists of an earth crust, rocks, थिन लेयर ऑफ सॉइल एंड अपर लेयर ऑफ द मेंटल. लिथोस्फेयर जो है वो किन चीज़ों को कंसिस्ट करता है? अर्थ क्रस्ट, रॉक्स, थिन लेयर ऑफ द सॉइल एंड अपर लेयर ऑफ द मेंटल. नेक्स्ट, व्हाट इज क्रस्ट? क्रस्ट क्या है? द आउटर मोस्ट लेयर ऑफ द अर्थ इज कॉल्ड क्रस्ट. अर्थ का जो आउटर मोस्ट लेयर होता है ना उसे हम क्या कहते हैं? क्रस्ट कहते हैं. ये टू टाइप्स के होते हैं. इट इज ऑफ टू टाइप्स. फर्स्ट इज कॉन्टिनेंटल, सेकेंड वन इज ओशियनिक. The crust makes up only 0.5% of the volume of the earth. Crust जो है वो earth में 0.5% मात्रा को ही बनाता है. Now, besides silica, aluminium and magnesium, other important elements of the crust are oxygen, sulfur and sodium. These are the examples of crust. Now, just look at here. What is mantle? Mantle क्या है? Mantle is the next layer of the earth. It lies between the crust and the core. Next layer जो होता है ना वो क्या कहलाता है? Mantle कहलाता है. ये किसके बीच होता है? ये हमारा जो lie करता है वो crust और core के बीच में lie करता है. It makes up 16% of the volume of the earth. ये earth के 16% volume को बनाता है. That means 16% को ये क्या करता है? 16% मात्रा को बनाता है earth के layer में. कौन? Mantle. Okay? Now, the next is, the temperature in the mantle ranges between 870 degrees Celsius and 2200 degrees Celsius. अब जो mantle ranges का जो temperature होता है, वो कितना होता है, कहाँ से कहाँ तक होता है? तो 870 degrees Celsius से लेकर के 2200 degrees Celsius के बीच होता है. What is core?
कोर क्या है? द इनर मोस्ट लेयर ऑफ द अर्थ इज कॉल्ड कोर. इनर मोस्ट लेयर जो होता है अर्थ का, अंदर वाला जो लेयर होता है ना अर्थ का, उन्हें हम क्या कहते हैं? कोर कहते हैं. द टेम्परेचर विच वैरिज बिटवीन 2200 डिग्री सेल्सियस एंड 5000 डिग्री सेल्सियस. अब जो उसका टेम्परेचर जो वैरी करता है वो इस रेंज में वैरी करता है, 2200 डिग्री सेल्सियस और 5000 डिग्री सेल्सियस. नेक्स्ट, द कोर कंसिस्ट ऑफ अबाउट 83% ऑफ द वॉल्यूम ऑफ द अर्थ. कोर जो है वो कितना परसेंट वॉल्यूम को कंसिस्ट करता है? वो 83% वॉल्यूम को कंसिस्ट करता है अर्थ में. ओशियनिक क्रस्ट, इट इज़ कवर्ड बाई 5 मेजर ओशंस ऑफ द अर्थ. अभी ओशनिक क्रस्ट जो है वो 5 मेजर ओशंस ऑफ द अर्थ से क्या है? कवर्ड है. ऑन द अदर हैंड द कॉन्टिनेंटल क्रस्ट इज द लैंड वी लीव ऑन. अब कॉन्टिनेंटल क्रस्ट क्या होता है? कि वो एक लैंड होता है जहाँ पे हम लोग रहते हैं. नेक्स्ट, द कॉन्टिनेंटल क्रस्ट डिवाइडेड इंटू 7 मेजर कॉन्टिनेंट्स नेमली. अब ये जो कॉन्टिनेंटल क्रस्ट होते हैं ये 7 मेजर कॉन्टिनेंट्स में डिवाइडेड है. यहाँ पे इनके नेम दिए, जस्ट लुक इट हियर. फर्स्ट वन इज़ एशिया, सेकेंड वन इज अफ्रीका, थर्ड वन इज अंटार्कटिका, फोर्थ वन इज यूरोप, फिफ्थ वन इज नॉर्थ अमेरिका, सिक्स वन इज साउथ अफ्रीका एंड द सेवेंथ वन इज ऑस्ट्रेलिया. नेक्स्ट इज एलिमेंट्स ऑफ द क्रस्ट. रॉक्स एंड मिनरल्स आर द मेन एलिमेंट्स ऑफ द क्रस्ट. रॉक्स और मिनरल्स जो होते हैं वो क्रस्ट के मेन एलिमेंट्स होते हैं. द अर्थ क्रस्ट इज मेड अप ऑफ वेरियस टाइप्स ऑफ रॉक्स. अर्थ क्रस्ट जो होते हैं वो डिफरेंट टाइप के रॉक से बने होते हैं, वेरियस टाइप के रॉक से बने होते हैं. नेक्स्ट, वॉट आर रॉक्स? रॉक्स क्या होते हैं? एनी नेचुरल मास ऑफ मिनरल मैटर दैट मेक्स अप द अर्थस क्रस्ट इज कॉल्ड अ रॉक. रॉक्स आर मेड अप ऑफ डिफरेंट मिनरल्स. रॉक्स जो होते हैं वो डिफरेंट टाइप के मिनरल्स से बने होते हैं. विच आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू, मिनरल्स आर द मेन कंपोनेंट्स ऑफ अ रॉक्स. मिनरल्स जो होते हैं वो रॉक्स के मेन कंपोनेंट्स होते हैं. द रॉक्स आर द सॉलिड पार्टिकल्स मेड अप ऑफ अ मिक्सचर ऑफ मिनरल्स. रॉक्स जो होते हैं वो सॉलिड पार्टिकल्स होते हैं जो कि मिनरल के मिक्सचर से बनते हैं. द रॉक्स कैन बी हार्ड, सॉफ्ट और इलास्टिक. रॉक्स जो होते हैं वो हार्ड भी हो सकते हैं, सॉफ्ट भी हो सकते हैं और इलास्टिक टाइप के भी हो सकते हैं. नेक्स्ट, टाइप्स ऑफ रॉक्स. टाइप्स ऑफ रॉक्स क्या होते हैं? फर्स्ट वन इज़ इग्नियस रॉक्स, सेकेंड वन इज़ सेडिमेंट्री रॉक्स, थर्ड वन इज़ मेटामॉर्फिक रॉक्स. ये जो हैं ये टाइप्स ऑफ रॉक्स हैं. ये क्या है कि इसके जो डेफिनेशंस हैं वो आपको बुक में डिटेल्स में दिए हैं, आप उनको बेटर तरीके से बुक्स में समझ सकते हैं. ये रॉक्स के टाइप्स हुए, ठीक है. नेक्स्ट इज़ यूजेज ऑफ मिनरल्स एंड रॉक्स. मिनरल्स और रॉक्स की क्या यूजेज होते हैं? फर्स्ट वन इज़ आर्टिफैक्ट्स, मशीन्स एंड टूल्स. एवरीडे थिंग्स दैट वी यूज़ लाइक पेन, पेंसिल्स, सनग्लासेस, कंप्यूटर्स, स्लेट्स, कुकिंग पॉट्स आर मेड अप ऑफ मिनरल्स. प्रतिदिन हम लोग क्या करते हैं? इन सारी चीज़ों का यूज़ करते हैं, जैसे कि पेन हो गए, पेंसिल हो गए, सनग्लासेस हो गए, कंप्यूटर्स हो गए और भी बहुत सारी चीज़ें जो हमारे डेली यूजेस में आते हैं. तो ये सारी चीज़ें किन से बनती हैं? मिनरल्स से बनती हैं. नाउ सेकेंड इज़ कंस्ट्रक्शंस इंडस्ट्री. कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री दैट मीन्स रॉक्स एंड मिनरल्स आर वाइडली यूज इन कंस्ट्रक्शन ऑफ स्ट्रक्चर्स सच एज बिल्डिंग हाउसेज, ब्रिजेस, फैक्ट्रीज इटीसी. दैट मीन्स जो बिल्डिंग्स का कंस्ट्रक्शन होता है, हाउसेज के कंस्ट्रक्शंस होते हैं, ब्रिज के, फैक्ट्रीज के, इन सब में ज़्यादातर हम लोग किन चीज़ों का यूज़ करते हैं? रॉक्स एंड मिनरल्स का यूज़ करते हैं. दीज स्ट्रक्चर्स use a wide range of minerals such as iron, clay, slate, limestone, shell, gypsum, silica, sand, etc. Now, third is decoration and jewelry. Many rocks and minerals are beautiful in appearance and hence these can be used to make decorative items. काफ़ी ज़्यादा जो रॉक्स होते हैं, बहुत सारे ऐसे रॉक्स और मिनरल्स होते हैं जो बहुत देखने में बहुत खूबसूरत लगते हैं, ठीक है. तो उनसे हम लोग क्या करते हैं कि डेकोरेटिव आइटम्स को बनाने का हम लोग प्रयोग करते हैं. जो भी हमें डेकोरेटिव आइटम्स बनाने होते हैं हम इन स्टोन्स का, मिनरल्स का यूज़ करते हैं उनको बनाने में, डिज़ाइंस करने में. नाउ नेक्स्ट इज़ न्यूट्रिशन एंड कंज्यूमेबल्स. वी कंज्यूम रॉक्स एंड मिनरल्स ऑलमोस्ट एवरी डे.
द साल्ट इन आवर फूड इज मिनरल, हमारे फूड में जो साल्ट होते हैं वो क्या कहलाते हैं, मिनरल. द ग्रेटेस्ट सब्सटेंस इन आवर टूथपेस्ट इज पमिश विच इज़ अ रॉक, जो कि एक रॉक होता है. इन फैक्ट मिनरल्स प्ले एन इम्पॉर्टेंट रोल इन द हेल्थ ऑफ ह्यूमन बींग, देखा जाए तो मिनरल्स जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल को प्ले करते हैं किस चीज़ में, ह्यूमन बींग्स के हेल्थ को बनाने में. आयरन, कैल्शियम, मैगनीज, मैग्नीशियम एंड सेलेनियम कैन बी फाउंड इन अ लॉट ऑफ फूड्स दैट वी ईट, दीज आर ऑल्सो यूज इन मेडिसिन एंड फर्टिलाइजर्स. नेक्स्ट, वाटर साइकिल, द थ्री फॉर्म्स ऑफ वाटर इज कॉल्ड द थ्री स्टेट्स ऑफ वाटर. द चेंजिंग स्टेट्स ऑफ वाटर फॉर्म अ कंप्लीट वाटर साइकिल. अब वाटर के जो थ्री फॉर्म्स होते हैं उन्हें हम कहते हैं थ्री स्टेट्स ऑफ वाटर. द चेंजिंग, और इसी स्टेट्स का जो चेंजिंग होता है ना, जब ये चेंज होते हैं स्टेट्स इनके वाटर के, तो ये क्या कहलाते हैं, एक कंप्लीट वाटर साइकिल कहलाते हैं. नेक्स्ट, फॉलोइंग आर द स्टेजेस ऑफ द वाटर साइकिल. नाउ जस्ट लुक इट हियर, हियर इज गिवन द स्टेजेस ऑफ वाटर साइकिल. फर्स्ट वन इज इवोपरेशन, सेकेंड वन इज कंडेंसेशन, थर्ड वन इज प्रेसिपिटेशन एंड द लास्ट वन इज कलेक्शन. ओके, वॉट इज इवोपरेशन, वेन द एनर्जी ऑफ द सन हीट्स अप द वाटर इन द लेक्स, सीज एंड ओशीन्स, द वाटर फ्रॉम दीज वाटर बॉडीज राइजेस अप. मीन्स आपने देखा होगा कि जब हम लोग सपोज दैट कि हम लोग जब वाटर को बॉयल करते हैं तो उसमें से एक वेपर निकलता है जिसे हम वाटर वेपर बोलते हैं. उसी प्रकार से जब सूरज की जो किरणें हैं वो लेक्स के वाटर पे पड़ती हैं या फिर सीज के वाटर पे पड़ती है या ओशंस के वाटर पे पड़ती है, तो काफ़ी ज़्यादा हीट होते हैं. वाटर जैसे ही हीट होने लगते हैं उनमें से एक वेपर निकलने लगता है, तो उन्हें हम क्या कहते हैं, वाटर वेपर बोलते हैं. सेकेंड वन इज़ कंडेंसेशन. As water vapor rises up high into the sky, it cools and turns back into liquid form, forming clouds. अब यही water vapor जब sky में जाते हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा ठंडे हो जाते हैं और ये फिर liquid के form में change हो जाते हैं और उसके बाद वो क्या करते हैं, clouds बन जाते हैं. तो इनको हम क्या कहते हैं, condensation कहते हैं. यही process हमारा condensation कहलाता है. Next is precipitation. When the condensed water in the clouds becomes too heavy for the air to hold, water is released from clouds in the form of rain, sleet, snow, or hail. This process is known as precipitation. अब वे जो कंडेंस्ड वाटर होते हैं ना क्लाउड में, वो जब काफ़ी ज़्यादा हेवी हो जाते हैं तो वो किसी तरीके से रिलीज़ होते हैं क्लाउड से. कैसे रिलीज़ होते हैं, रेन के फॉर्म में रिलीज़ होते हैं या फिर स्लेट या फिर स्नो या फिर हेल के भी फॉर्म में वो रिलीज़ हो सकते हैं, और इसी प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, प्रेसिपिटेशन कहते हैं. नेक्स्ट इज कलेक्शन. वेन द वाटर फॉल्स बैक ऑन द अर्थ एज प्रेसिपिटेशन, it may collected in the oceans, lakes and rivers, or it may fall on the land. The water in the oceans, lakes and rivers eventually evaporates back into the air, beginning the water cycle all over again. Means अब यही वाटर जब अर्थ पे वापस से गिरते हैं एज ए प्रेसिपिटेशन, तो ये क्या करते हैं, धीरे धीरे कलेक्ट होने लगते हैं. अगर ओशंस के जगह पे गिरे, लेक्स में गिरे, रिवर्स में गिरे या फिर लैंड पे गिरे, तो जहाँ पे भी ये होते हैं, गिरते हैं, वहाँ पे ये कलेक्ट होने लगते हैं. तो यही हमारा क्या कहलाता है, कलेक्शन कहलाता है. नेक्स्ट इज ओशंस. Oceans, most of the water on earth is in the form of oceans. अब अर्थ पे ज़्यादातर जो वाटर के फॉर्म है वो ज़्यादातर आपको देखेंगे कि वो ओशंस में हैं, ठीक है. जब आप समुद्र को देखेंगे तो उसमें आपको ज़्यादातर वाटर की मात्रा नज़र आएगी. तो कहने का यही मतलब है कि मोस्ट ऑफ द वाटर ऑन अर्थ इज़ इन द फॉर्म ऑफ ओशंस. देयर आर फाइव ओशंस कवरिंग द सर्फेस ऑफ अर्थ. अब यहाँ पे कितने ओशंस हैं, फाइव ओशंस हैं जो कि अर्थ के सरफेस को क्या करते हैं, कवर करते हैं. वो ओशंस के नेम यहाँ पे दिए हैं, दीज आर द पैसिफिक ओशन, सेकेंड वन इज़ द अटलांटिक ओशन, थर्ड वन इज़ द इंडियन ओशन, फोर्थ वन इज़ द आर्कटिक ओशन एंड द लास्ट वन इज़ द साउदर्न ओशन. नेक्स्ट, ओशंस प्रोवाइड होम फॉर थाउजेंड्स ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स. ओशंस जो है वो होम प्रोवाइड करते हैं बहुत सारे प्लांट्स को,
एनिमल्स को, दे ऑल्सो रेगुलेट द अर्थ्स वेदर एंड टेम्परेचर. ये अर्थ के वेदर और टेम्परेचर को भी आपस में रेगुलेट करते हैं. ओशंस कीप द अर्थ वार्म इन विंटर एंड कूल इन समर. ओशन जो है वो अर्थ को वार्म रखते हैं विंटर में और कूल रखते हैं समर में. तो दीज द टॉपिक्स ऑफ दिस चैप्टर, दीज आर द टॉपिक्स ऑफ दिस चैप्टर. एंड नाउ चैप्टर हैज़ फिनिश्ड. टिल देन बाय बाय, टेक केयर, स्टे एट होम एंड रेडी फॉर द नेक्स्ट क्लासेस. थैंक यू.